तो गाइज आप सभी ने देख ही लिया डोजर का प्राइस और मॉडल मैंने बता ही दिया हूँ फुल वीडियो में। और देख सकते पीछे देख सकते हो एकदम ज़बरदस्त कंडीशन में। और देखोगे इसमें कितना सारा गिट्टी डाला है। आखिर डोजर आगे जो उठाते हैं ना तो उसमें हेल्प करता है। बाकी आप देख सकते हो टायर देख सकते हो एकदम नया, ऐसा लग रहा है अभी जस्ट शोरूम से आया है। ये भी देख सकते हो। और कमाल की गाड़ी दोस्तों 2017 की मॉडल है, 5 लाख इसका प्राइस है। और बहुत सारा देख सकते हो आगे कलेक्शन है। तो फुल वीडियो जाओ हमारे चैनल पे आपको मिल जाएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब करो, इंस्टाग्राम को फॉलो करो।